दोनों टीमों के बीच चल रही हुआ था मैच। पिंकुआ अंडरकवर एजेंट बनकर घुस चुका था। अच्छा अब तू गया बेटा। और उसकी 2 करोड़ की जेब चुराने के फिराक में लगा होता है। पिंकुआ की एक हरबागिरी के कारण मैच में एक बड़ा बेईमानी हो चुका था। ऊपर बैठे मुठ्ठमार एम्पायर ने भी बिट्टू प्रसाद की ही जीत घोषित कर दिया। ये क्या बक रहे हो माधव? बिट्टू प्रसाद तो आज विराट कोहली से भी ज्यादा खुश नजर आ रहा होता है, लेकिन राकेश मुट्ठल का गुस्सा असर से बाहर निकला। राकेश मुट्ठल ने पिंकुआ को ऐसा झापड़ मारा कि पिंकुआ बादलों को चिढ़ता हुआ अपने देश से बाहर चला जाता है। पिंकुआ को उड़ान भरते समय गोवा से भी खूबसूरत बीच दिखा, लेकिन सच तो ये है कि पिंकुआ एक बुरा सपना देखने में लगा। नीचे आके पिंकुआ को अच्छी तरह से बोल चुका बेकार है भैया, मैं तो टूट गया। पिंकुआ ने वहीं पर मेरे शेर बंदूकें Rampage! हथियार लूट लाया रे तू।